हेलो दोस्तों, आज करने वाले हम बर्ड्स नेम। हम 6 वर्ड्स नेम याद करेंगे। पिकॉक, पिकॉक होता है मोर। पैरट, पैरट मतलब तोता। डक, डक मतलब बतख। हैन, हैन मतलब मुर्गी। आउल, आउल मतलब उल्लू। पिजन, पिजन मतलब कबूतर। बेसमेंट की सीढ़ियां अलग जगह से होनी चाहिए और ऊपर जाने वाली सीढ़ियां अलग जगह